हेलो हाय नमस्कार मु आपण मानक विनायक मेडिसिन को स्वागत जनाऊँगी। आज आम गोटे नुआ औषध विषय आलोचना करवा। थंडा काश कफ केमिति गोटे होम रेडीमेड गोटे होम घर तैयारी औषध केमिति आमर थंडा काश कफ भल हम से विषय आलोचना करवा। आपण मैंने जानी तुलसी तुलसी आउ महू ए दुईटी की मिसई किपरि आमे थंडा काश कफरु मुक्ति पाई परिया से विषय आलोचना करवा। आमर तुलसी रे विभिन्न प्रकार औषधीय गुण अच्छी, महुरे मध्य अच्छी। तुलसी गोटे आंटी बैक्टेरियल आंटी ह्यूमिनी बूस्टर आमर देह रे रोग प्रतिरोधक शक्ति कम बढ़ेब, देह हेल्थी मेंटेन कर रखिब। आंटी बैक्टेरियल एंटीबायोटिक्स एमिति विभिन्न प्रकार रोग प्रतिरोधक गुण अच्छी, जहाँ फल आमको बैक्टेरियल इन्फेक्शन एवं भाइरल इन्फेक्शन रे यही तुलसी बहुत उपकार लगे। साधारणतः थंडा छिंक कफ काश जहाँ भी होना कहीं ताको भल करने तुलसी आ महू को मिसई आपण मैंने प्रत्येक दिन सकाल आ संध्यारे खातु, निश्चित भल हम। तुलसी पत्र गछरु किछि पत्र नहीं आसतु, ताकू शिलारे बाटी किंबा ग्राइंडिंग करी से किसी रस बाहर करंतु। से रस को हल्का भाव में उषुम करंतु। उषुम कला परे 5 ml रु 10 ml रस रे अल्प टिके महू मिसई सकाळ आ संध्यारे खाली पेटे ताकू व्यवहार करंतु। निश्चित 4-5 दिन व्यवहार कला परे आपण मानकर थंडा छिंक काश भल हो जिवो। कारण आमर तुलसी रस रे आंटी बैक्टेरियल एंटीबायोटिक्स गुण अच्छी, जहाँ फल आमको भाइरल काश हो किंबा बैक्टेरियल इन्फेक्शन की काश हो निश्चित भल हो पार। तेणु तुलसी रस 5 रु 10 ml तुलसी पत्र को आनी बाटीदेला से रस बाहर करूँ। 5 रु 10 ml रस रे अल्प परिमाण में महू मिसई सकाळ आ संध्यारे खाली पेटे खातु। 5 ml रु 10 ml रस रे अल्प परिमाण में महू मिसई संध्यारे आ सकाळ खाली पेटे खातु। निश्चित भाव में आपण थंडा ज्वर मुक्ति पाई पारे, कफ काशरु मुक्ति पाई पारे, थंडा छिंक ज्वर कफ काशरु मुक्ति पाई पारे। तुलसी आहरी भी गोटे भल गुण अच्छी। जदि आपणकर कौन जगार जदि घा पा हो जाए, छोट छोट खंडिया खाबरा किंबा जादू हो जाए, काचकुंडिया इन्फेक्शन जादू होता भी से तुलसी रस लगातु। निश्चित भाव में आपणकर से जादूटा आउ काचकुंडियाटा मुक्ति भल हो पार। जदि टिके खंडिया छिंडी जाए, तले पड़ जाए घोषार हो छिंडी जाए, से तुलसी रस लगातु। अल्प दिन भीतर सुखी आसब। जदि कान कार बिंधा टणा हो तुलसी रस टिके पकातु, निश्चित कान टणा बंद हो पार। तुलसीर बहुत उपकारिता अच्छी। आपण मैंने अल्प टिके तुलसी रस को चा रे पीकी पी पारे, चा रे मिसेक पी पारे। यही भाव में चा रे सकाळ संध्यारे चा जदि पिउचंती तुलसी रस टिके पकातु, चा पिंतु, थंडा छिंक कफ काश भल हो पार। आज मेन टॉपिक हूँ केवल महू आउ तुलसी रस केमती आम छिंक काश भल कर सकाळ संध्यारे 5 रु 10 ml तुलसी रस सहित महू मिसे आप पिंतु, 4-5 दिन पिंतु, निश्चित आप भल हो पार। मो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करूँ, बेल आइकन को दबातु। नमस्कार।